अल्लाम वरम वक् वर्ज़ ये वो कुआ है ये मदीना मुनवरा के अंदर कुआ है और इसको कहते हैं बेर गुर्स ये वो कुआ है जो जन्नत का कुआ कहा जाता है और मेरे नबी जनाब नबी आलिहि वसल्लम ने इस कुएं के अंदर से बहुत ही ज़्यादा दफ़ा गुसल फरमाया और मेरे नबी जनाब नबी महतरम सल्ला वसम ने हज़रत आली रज़ी अल्लाह को वसीयत फरमाई कि मुझे विसाल के बाद इसी कु के पानी से गसल दिया जाए ये ऐसा मुक़द्दस कुआ है और ये जैसा कि आपको ये वहाँ पे लगे हुए अरेबिक और इंग्लिश के अंदर भी बोर्ड नज़र आ रहा इस बोर्ड के अंदर भी इसकी सारी तफसील मौजूद है और मेरे नबी जनाब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि र्ह वसल्लम ने इस मुबारक कुएँ के अंदर अपना लुआब दहन भी डाला और पहले ये पानी खारा होता था और अब ये पानी जब मेरे नबी जनाब नबी रलील् वसम ने अपना लुआब मुबारक इसमें डाला तो ये पानी जो है वो मीठा हो गया और उसके बाद से लेके आज तक इसका पानी मीठा ही है और जनाब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालहि वसल्लम ने इसके अंदर शहद भी डाला और ये पानी जो है ये सारा अल्हम्दुलिल्लाह लोग पूरी दुनिया से आते हैं और ये मस्जिद नबवी के भी करीब है और मस्जिद कुबा से भी क़रीब है तो लोग यहाँ पे आते हैं और अपने अपने मुल्कों के लिए यहाँ से बोतलें भरकर लेके जाते हैं जिस तरह आपको ये नज़र आ रहा कि लोग काफ़ी ज़्यादा तादाद में यहाँ पे आए हुए और गाड़ियों गाड़ी वाले भी इजीली यहाँ ले आते हैं जो भी मदीना मनवरा की ज़्यारत करने जाए तो वो किसी भी टैप टैक्सी वाले से बोले कि मैंने बेर गोर्स पे जाना है तो वो ईज़ीली ले आते हैं और यहाँ से बोतलें भी मिल जाती हैं तो लोग बोतलों में पानी भरकर ले जाते हैं ये बहुत मतबरक पानी है जिसको मेरे नबी जनाब नबी अलैहि रतल्ला वसल्लम ने इस्तेमाल फ़रमाया और इसका वसीयत फरमाई कि ए आली तो इस पानी से मेरे विसाल के बाद मुझे गुसल दिया जाए तो अल्लाह पाक हम सब को मदीना मनवरा बार बार हाज़री नसीब फ़रमाए और जब भी मदीना मनवर हाजिरी हो तो इस पर ज़रूर जाया जाए और इसके पानी को खुद भी पिया जाए और अपने प्यारों के लिए भी लेके आया जाए वाम